नमस्कार दोस्तों, मेडिकल ज्ञान गुरु में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं फार्मासिस्ट शारदा प्रसाद। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सूखी खांसी के बारे में कि सूखी खांसी क्या है, क्या इसके कारण हैं, क्या लक्षण हैं और इसके इलाज के बारे में, घरेलू इलाज के बारे में। तो बने रहिए हमारे मेडिकल ज्ञान गुरु में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सूखी खांसी क्या है। तो दोस्तों, अचानक ज़ोरदार हैंकिंग ध्वनि हवा में छोड़ती है और गले या वायुमार्ग में स्पष्ट जलन होती है। सूखी खांसी में बलगम नहीं बनता है। सूखी खांसी गले में गुदगुदी की अनुभूति के कारण हो सकती है। सर्दी या फ्लू या डस्ट के परिणाम स्वरूप सूखी खांसी हो सकती है। पुरानी सूखी खांसी अन्य बीमारियों के कारण भी हो सकती है, जैसे कि दिल की विफलता और फेफड़ों का कैंसर। अब हम बात कर लेते हैं सूखी खांसी के कारण। सूखी खांसी इन कारणों से हो सकती है। नाक और गले में किसी बाहरी पदार्थ के कारण एलर्जी होने से सूखी खांसी हो सकती है। प्रदूषण युक्त वातावरण में धूल या मिट्टी के कारण सूखी खांसी हो सकती है। टीबी या दमा जैसी बीमारियां होने पर सूखी खांसी हो सकती है। फेफड़ों का कैंसर होने पर सूखी खांसी हो सकती है। इससे पता चलता है कि सूखी खांसी है, इन्हीं कारणों से। अब हम बात कर लेते हैं सूखी खांसी के कुछ लक्षण के बारे में। यदि खांसी किसी संक्रमण के कारण होती है तो उनके निम्न लक्षण हो सकते हैं, जैसे नाक से पानी आना, बुखार आना, साइनस में दर्द होना, शरीर में दर्द और ठंड लगना, खांसते खांसते उल्टी की इच्छा होना। ये सब लक्षण देखने को मिलते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों सूखी खांसी के इलाज के बारे में। पहला इलाज है शहद। सूखी खांसी में शहद रामबाण इलाज है। यह न सिर्फ गले की खराश को दूर करता है, बल्कि गले के इन्फेक्शन को भी ठीक कर देता है। इसके लिए 2 चम्मच शहद को आधे गिलास गुनगुने पानी में मिलाएं और पिएं। रोजाना इस तरीके को अपनाने से सूखी खांसी में आराम मिलेगा। इसके अलावा नियमित रूप से गर्म पानी में नमक मिलाकर गरारा करें। अब बात कर लेते हैं दूसरे इलाज के बारे में। काली मिर्च और शहद। काली मिर्च और शहद के मिश्रण से भी सूखी खांसी दूर होती है। 4 से 5 काली मिर्च ले लें, उसको पीस लें, शहद में मिलाकर खा लें। हफ्ते में रोजाना ऐसा करें, कुछ ही दिन में आराम नज़र आएगा। अब बात कर लेते हैं अगला फ़ायदा के बारे में। तुलसी के पत्ते को काली मिर्च, मुनक्का, थोड़ा सा आटे का चोकर और मुलेठी के साथ पानी में उबाल लें। जब पानी आधा हो जाए तो उसे ठंडा करके छान लीजिए। रात में सोने से पहले गर्म करें और थोड़ी सी चीनी डालकर पिएं। 3 से 4 दिन तक इसे लेने से खांसी पूरी तरह ठीक हो जाएगी। जान लेते हैं अगला इलाज के बारे में। खांसी होने पर सौंठ को दूध में डालकर उबाल लें। सोने से पहले इस दूध को पिएं। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में खांसी ठीक हो जाएगी। अब जान लेते हैं अगला इलाज के बारे में। हींग, त्रिफला, मुलेठी और मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर चाटने से भी सूखी खांसी में बहुत फ़ायदा मिलता है। तो आई होप कि दोस्तों यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर जरूर कर दें ऐसी वीडियो देखने के लिए। थैंक यू दोस्तों।